तो एज अ बिगनर कुछ इक्विपमेंट्स भी लगते हैं एडिटिंग के साथ साथ, एंड बिगनर्स के लिए एडिटिंग वाली तो काफ़ी वीडियोस बना ली, बट आज आपके लिए लेके आ गए हैं EvoFox MKit की तरफ से एक मेम्ब्रेन कीबोर्ड। ये मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ एंड ये मुझे बहुत ज़्यादा एक्यूरेट लगता है फॉर अ बिगनर जो स्टार्टिंग में ना PC पे काम करना, या चैनल की बात ले लो, ये जो गेमिंग, क्योंकि ये गेमिंग कीबोर्ड है एंड मुझे काफ़ी ज़्यादा एक्यूरेट लगा बजट में भी, यूज़ में भी एंड फंक्शनलिटी भी। सो आज इसके बारे में बात कर लेते हैं, देख लेते हैं बॉक्स में क्या क्या, कैसा स्ट्रक्चर है, कैसा कीबोर्ड है, क्या रिव्यूज़ आते हैं एंड कैसा लगता है, वो सब आज इस वीडियो में ढूंढ लेते हैं। स्टार्ट करते हैं वीडियो को, लेट्स बिगिन। तो ये रहा बॉक्स। तो खोलते से एक पर्ची देखने को मिल गई है, ये हमें कहते हैं कि हमारी सेवा की ज़रूरत हो तो हमें याद कर लेना इस नंबर पे, एंड ये 3 मंथ्स एक्सटेंडेड वारंटी मिलती है जिसको आपको रजिस्टर करना पड़ेगा। ये अपना कीबोर्ड निकल के आता है। तो आगे ये एक 10 कीलेस कीबोर्ड है जहाँ पे ऊपर की तरफ सारी मल्टीमीडिया कीज़ हैं एंड ये एक ब्रीदिंग इफेक्ट वाला कीबोर्ड है। बाकी स्ट्रक्चर के बारे में बात करें तो साइड से थोड़ा सा एलिवेशन देखने को मिलता है, बट ये एलिवेटेड और ज़्यादा इसको कर सकते हो। पीछे की साइड पे जो इसके ये जो एलिवेशंस के टूल्स हैं, यहाँ से आप इसको थोड़ा सा ऊपर की तरफ कर सकते हो। बाकी पीछे एज एफ इतना नहीं है, MKit की ब्रांडिंग है एंड बाकी पूरा पीछे खाली है। छोटा सा एकदम हाथ में आने वाला कीबोर्ड है एंड टाइपिंग एक्सपीरियंस उसके बारे में आगे वीडियो में बात कर लेंगे। बाकी साइडली जगह थोड़ी थोड़ी दी हुई है, आगे आर्मरेस्ट नहीं है, बट ठीक है यार, 900 रुपये में और क्या ही लोगे। मतलब मेरे हिसाब से एक्यूरेट कीबोर्ड है। यहाँ पे कैप्स लॉक की और सिप की लाइट्स हैं। बाकी स्ट्रक्चर एज ऑफ बहुत ज़्यादा बढ़िया है। थोड़ा सा एक प्लास्टिक का बढ़िया स्ट्रक्चर मिलता है। 900 रुपये के हिसाब से देखें तो बहुत ही बढ़िया कीबोर्ड है। एक मेम्ब्रेन के साथ साथ आवाज़े के ऊपर थोड़ा सा जान लेंगे, मुझे पता है। सो स्ट्रक्चर वाइज काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है एंड 19 एंटी घोस्टिंग कीज़ के साथ आता है। 12 मल्टीमीडिया कीज़ आपको इसके अंदर देखने को मिल जाती है एंड एक चीज़ मुझे इसमें थोड़ी सी अलग सी लगी, इसके बोर्ड पे लिखा हुआ है कि ये 10 मिलियन स्ट्रोक्स के साथ आता है, मतलब 10 मिलियन, मतलब कुछ 1 करोड़ हो गए। सो एक मेरे को चीज़ बताओ, मतलब कौन क्लिक करेगा इसको? 900 रुपये का कीबोर्ड है, जिस काम के लिए लिया, अगर वो काम चल गया तो वो अपग्रेड तो करेगा ही करेगा एंड फिर उसके आगे वाली कंपनी, मतलब समझ रहे हो ना, यूजलेस चीज़ है लिखने, कुछ यूजफुल लिख देते हैं। एंड अगर इसकी लाइटिंग RGB की बात करें, सो RGB इसके अंदर पूरे कीबोर्ड पे एक सिंगल RGB पैटर्न है एंड उसकी ब्राइटनेस को आप कंट्रोल कर सकते हो एंड उसको ऑन या ऑफ कर सकते हो। और एक इफेक्ट भी इसके अंदर आता है, मतलब ये काफ़ी बढ़िया चीज़ लगी। इसका जो इफेक्ट है वो एक ब्रीदिंग इफेक्ट है। फंक्शन प्लस लाइट की दबाओगे तो इसका जो ब्रीथिंग इफेक्ट है वो चालू हो जाएगा एंड उसी से उसको बंद भी कर सकते हो। एंड सिंगल खाली अगर उस लाइट की को दबाओगे तो बंद हो जाएगा, लाइटिंग बंद हो जाएगी, लाइटिंग चालू भी कर सकते हो वापस में। एंड अप एंड डाउन फंक्शन प्लस अप पेज वाला जो बटन है उसको दबाओगे, या फंक्शन प्लस डाउन पेज वाला जो बटन है उसको दबाओगे तो इसकी ब्राइटनेस को 3 लेवल तक इंक्रीज कर सकते हो एंड वैसे ही इसको 3 लेवल तक डिक्रीज भी कर सकते हो इस कीबोर्ड में। बाकी ऐसा कुछ सॉफ्टवेयर सपोर्ट भी इसके अंदर नहीं है एंड बाकी फंक्शन इसके अंदर इतने ही आते हैं। एंड अब बात करें इसकी ड्यूरेबिलिटी के बारे में, सो काफ़ी ज़्यादा ड्यूरेबल है, आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आने वाली है। एंड MKit का जो हर सिटी के अंदर कस्टमर सर्विस है वो बहुत ज़्यादा एक्यूरेट है। एक्यूरेट बोले तो सीधा WhatsApp से आप इससे कांटेक्ट कर सकते हो एंड सच में एक आदमी आपसे बात करता है, मतलब हर कस्टमर को प्रेफरेंस देने के लिए एक आदमी उधर बैठा हुआ है। सो बाई चांस कभी इसको रिप्लेस करवाना हो, चाहे कहीं से भी लिया हो, अमेज़ॉन से, MKit की ऑफिशियल वेबसाइट से, बहुत ज़्यादा एक्यूरेट है। मैंने काफ़ी टाइम से पहले उनसे बात की थी, मुझे इस कीबोर्ड में कुछ दिक्कत आई थी तो मैंने एक्सचेंज करवाने के लिए उनको बोला। टाइम थोड़ा ज़्यादा लगता है बट फिर एक्सचेंज कराने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, घर बैठे ही प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। सो ये कुछ 4 महीने पहले की बात है, मैं इसको कुछ 5 महीने से यूज़ कर रहा हूँ। बहुत पहले मंगाया था रिव्यू के लिए बट बनाया नहीं उस टाइम पे, काफ़ी कुछ अलग ही प्रोग्राम चल रहा था उस टाइम पे तो बनाया नहीं, अब बना दिए। सो ये एज अ बिगनर अगर इसको लेना चाहते हो तो इसको प्रेफर कर सकते हो। मतलब अगर डेस्क पे कुछ लुक वुक सा नहीं दिखाना है बट असल में कुछ काम के लिए चाहिए, सो ये वाला जो कीबोर्ड है वो उसको प्रेफर कर सकते हो, बहुत ज़्यादा अच्छी चीज़ है। एंड कुछ 1000 रुपये से कम का ही चल रहा है, मैंने 1000 रुपये का लिया था, अभी कुछ ज़्यादा कम ही चल रहा है। नीचे लिंक्स मिल जाएगी आपको, चेकआउट कर सकते हो। एंड इसका भी रिव्यू लेके आएंगे जल्दी, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा पॉपअप हो रहा है, तो इसका भी रिव्यू लेके आएंगे 1-2 वीडियो के बाद, या अगली वीडियो लेके आ जाएंगे, जैसे भी होगा रिव्यू ले आएंगे। तब तक आप नीचे बता सकते हो मुझे कीबोर्ड कैसा लगा
कीबोर्ड के फंक्शंस कैसे लगे एंड यूज़फुल था कि नहीं, प्राइस रेंज बढ़िया थी कि नहीं, या रीजनेबल है या इससे भी सस्ता होना चाहिए था, सब नीचे कमेंट कर डालो नीचे। एंड टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो, उधर भी अपन बातचीत करते रहते हैं। चलते मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। स्टे सेफ, बाय।